एक बार गांव में एक तोता था जो सबकी बातें नकल करता था। एक दिन पंडित जी पूजा कर रहे थे और मंत्र पढ़ रहे थे। तभी तोता जोर से बोला, अरे जल्दी कर, मुझे भूख लगी है। गांव वाले हंस पड़े। पंडित जी घबरा गए कि ये आवाज कहां से आई। फिर तोते ने उनकी ही आवाज में कहा, राम राम। सब लोग ठहाके लगाने लगे। पंडित जी भी हंस पड़े और बोले, ये तोता तो मुझसे भी बड़ा पंडित है। उस दिन से तोता गांव का सबसे बड़ा मनोरंजन बन गया।